बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपके शेफ सैफरीद। वेलकम करता हूं आपके चैनल देसी हांडी स्पेशल्स में। उम्मीद करता हूं अल्लाह ताला के फजल करम से आप सब भी हंसते मुस्कुराते और ठीक ठाक होंगे। तो प्यारे दोस्तों, आज मैं आपके साथ रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन कढ़ाई की बहुत ही ज़्यादा उम्दा रेसिपी शेयर करने लगा हूँ। और इस मज़ेदार सी कढ़ाई को जी हम बनाएंगे बिल्कुल सादा मसालों के साथ, लेकिन इसका जो जायका है ये इंतहाई कमाल का होगा। तो बस आपने वीडियो को मुकम्मल और एंड तक देखना है। वीडियो का कोई भी पार्ट आपने मिस बिल्कुल भी नहीं करना। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। तो चलें जी बनाना शुरू करते हैं इस मज़ेदार सी रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन कढ़ाई को। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले जी यहाँ पे कढ़ाई में मैंने घी शामिल कर लिया है और घी जो है हमारा ये गर्म हो चुका है। और अब इसमें जी हम शामिल कर देंगे आधा किलो यहाँ पे चिकन। तो चिकन को जी शामिल करने के बाद अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और ये जो हमारा लेग पीस है जी, इसको मैंने तकरीबन 1-2 काट लगा लिए हैं ताकि हमारा जो लेग पीस है ये अच्छे से अंदर तक पक जाए। तो चिकन को जी हम चम्मच चलाते हुए मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। और मिक्स करने के बाद अब ये जो हमारा चिकन है जी, इसको हमने फ्राई करना है तकरीबन 2 से 3 मिनट तक। तो यहाँ पे जब देखते हैं कि हमारा जो चिकन है इसको मैंने तकरीबन 2-3 मिनट तक फ्राई कर लिया है। इस स्टेप पे आगे जी इसमें हम शामिल कर देंगे हस्बे ज़रूरत नमक, तकरीबन 1 टीस्पून। तो नमक को शामिल करने के बाद जी अब दोबारा से चिकन को हमने अच्छी तरह से मिक्स करना है। और मिक्स करने के बाद ये जो हमारा चिकन है जी, इसको हम चम्मच चलाते हुए अच्छे से फ्राई करेंगे तकरीबन 3-4 मिनट और, ताकि हमारा जो चिकन है ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाए। और ये वाला जो काम है जी, आपने ये लाजमी करना है। चिकन को पहले आपने घी में अच्छे से फ्राई करना है। तो यहाँ पे मैंने घी का इस्तेमाल किया है, बाकी आप चाहें तो इसको ऑयल में भी पका सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। तो यहाँ पे आप देखते हैं कि हमारा जो चिकन है जी, इसको फ्राई करते हुए हमें तकरीबन टोटल 6 से 7 मिनट हो चुके हैं। और हमारा जो चिकन है ये अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी तरह जी फ्राई हो चुका है। तो इस स्टेप पे आगे जी इसमें हम तकरीबन जी हाफ टेबल स्पून इसमें अदरक लहसुन का जो पेस्ट है ये शामिल कर देंगे। तो पेस्ट को शामिल करने के बाद जी अब हम चिकन को मज़ीद तकरीबन 1 मिनट तक अच्छी तरह से फ्राई करेंगे। तो प्यारे दोस्तों, जब भी आपने चिकन को फ्राई करना है, इसके नीचे जो आंच है ये आपने तेज़ रखनी है। हल्की आंच पे चिकन को आपने फ्राई नहीं करना, क्योंकि हल्की आंच से जो चिकन है ये पानी छोड़ देगा और उससे हमारा जो चिकन है ये अच्छी तरह से फ्राई नहीं होगा। तो यहाँ भी जब देखते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो चिकन है इसको मैंने अच्छी तरह से तकरीबन 7 मिनट तक फ्राई कर लिया है। अब बारी आती है जी इसमें टमाटर शामिल करने की। और ये जो टमाटर है ये मैंने बड़े साइज़ के 2 अदद लिए हैं और इनको मैंने 1 टमाटर के तकरीबन 4 पीस कर लिए हैं। तो टमाटर को शामिल करने के बाद जी अब इनको हम दोबारा से अच्छी तरह से चिकन के साथ मिक्स करेंगे। और मिक्स करते हुए जो हमारे टमाटर और चिकन है जी, इसको हमने तकरीबन 2-3 मिनट तक अच्छे से जी पका लेना है। तो यहाँ भी जब देखते हैं कि हमारे जो चिकन और टमाटर हैं इनको हमने मज़ीद तकरीबन 2-3 मिनट तक पका लिया है। और आप ये देखते हैं कि हमारे जो टमाटर हैं ये तकरीबन गलना शुरू हो चुके हैं। और अब यहाँ भी हमने करना यह है कि हमारे जो टमाटर हैं इनके ऊपर ये जो छिलका है इसको हमने इस तरह से रिमूव कर लेना है। तो प्यारे दोस्तों, इसी तरह जो हमारे सारे टमाटर हैं इनका जो छिलका है ये हमने उतारते जाना है। और चम्मच के साथ इनका जो दरदरा सा जी पेस्ट है ये हमने इस तरह से बना लेना है। तो यहाँ भी आप देख सकते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो सारे टमाटर हैं इनको मैंने चम्मच के साथ अच्छे से जी इनका जो पेस्ट है ये बना लिया है। और अब यहाँ पे जो हमारा चिकन है इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और टमाटर के साथ हमारा जो चिकन है जी, अब इसको हम तकरीबन 2-3 मिनट और पका लेंगे अच्छे से। तो प्यारे दोस्तों, अगर आप चाहें तो इसमें जो टमाटर हैं ये बारीक काट के भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से हमारी जो कढ़ाई है इसका जो टेस्ट है ये बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाएगा, ज़बरदस्त बन के हमारी कढ़ाई तैयार होगी। तो यहाँ भी जब देखते हैं कि टमाटर के साथ चिकन को हमें पकाते हुए 2-3 मिनट हो चुके हैं, तो थोड़ा सा जी चिकन में हमने पानी शामिल कर देना है। तो पानी को शामिल करने के बाद जी अब हम चिकन को दोबारा से अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और मिक्स करते हुए हमारा ये जो चिकन है जी, अब इसको हमने मज़ीद तकरीबन 4-5 मिनट जी और पका लेना है। तो चिकन को जो हमें मज़ीद पकाते हुए तकरीबन 4 से 5 मिनट हो चुके हैं। तो इस स्टेप पे आगे जी कढ़ाई को मज़ेदार बनाने के लिए इसमें हम कुछ मसाले शामिल करेंगे। तो सबसे पहले जी 1 टीस्पून इसमें हम दरदरी कुटी हुई जो लाल मिर्च है ये शामिल करेंगे। हाफ़ टी-स्पून जी इसमें हम शामिल कर देंगे धनिया का पाउडर। और इसके बाद जी हाफ़ टी-स्पून कुटा हुआ जो ज़ीरे का पाउडर है ये शामिल कर लेंगे। और तकरीबन हाफ़ टी-स्पून जी इसमें जाएगा गरम मसाला। तो मसाले प्यारे दोस्तों इसमें हमने बस इतने शामिल करने हैं, इसमें और कोई भी मसाला हमने शामिल नहीं करना। तो तमाम मसालों को शामिल करने के बाद जी अब हम चिकन को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और मसालों के साथ हमारे जो चिकन है जी, इसको हमने तकरीबन 2-3 मिनट और पका लेना है, ताकि इसमें जो मसाले हैं ये अच्छी तरह से चिकन के साथ पक जाएँ। तो यहाँ पे जब देखते हैं कि हमारा जो चिकन है इसको हमें मज़ीद पकाते हुए मसालों के साथ तकरीबन 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। अब इसमें हम तकरीबन 1/4 कप जो पानी है ये शामिल करेंगे। तो पानी को शामिल करने के बाद जी चिकन को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद जी अब ये जो हमारा चिकन है अब इसको हम मज़ीद तकरीबन 4-5 मिनट और पकाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, हर चीज़ डिटेल के साथ बताने का मकसद सिर्फ आपको यही है कि जब भी आप रेसिपी को घर में ट्राई करें तो आपकी जो रेसिपी है वो बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार हो, उसमें ख़राब होने के कोई भी चांस ना हो। तो चिकन को जी मज़ीद 4-5 मिनट पकाने के बाद इस स्टेप पे आके इसमें हम 1/4 कप जो दही है फेंटा हुआ ये शामिल कर देंगे।
तो दही के बाद जी अब हम हाफ टेबल स्पून दरदरी कुटी हुई सब मिर्चों का जो पेस्ट है ये शामिल कर देंगे। तो सब मिर्चों के पेस्ट शामिल करने से प्यारे दोस्तों हमारी जो कढ़ाई का ज़ायका है ये इंतहाई लाजवाब बन के तैयार होगा। तो दोनों चीज़ों को शामिल करने के बाद जी अब हम चिकन को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो प्यारे दोस्तों जब भी आपने दही को चिकन में शामिल करना है, फ्लेम आपकी जो है ये हल्की होनी चाहिए, क्योंकि तेज़ फ्लेम में अगर आपने दही को शामिल कर दिया तो फिर जो दही है इसका दाना बन जाएगा और वो ख़त्म नहीं होगा। तो अब यहाँ पे जो हमारी जो चिकन कढ़ाई है, अब इसको हमने तकरीबन 4 से 5 मिनट तक मज़ीद पका लेना है, जब तक कि हमारी जो चिकन कढ़ाई है ये अच्छी तरह से तैयार नहीं हो जाती। तो फाइनली जी कढ़ाई को हमें पकाते हुए तकरीबन 4 से 5 मिनट हो चुके हैं और आप ये देखते हैं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार रेस्टोरेंट स्टाइल जो चिकन कढ़ाई है जी ये मुकम्मल बन के तैयार हो चुकी है। तो प्यारे दोस्तों अगर आप चिकन कढ़ाई की जो ग्रेवी है वो ज़्यादा रखना चाहते हैं तो फिर आपने इसमें तकरीबन आधा कप जो पानी है वो शामिल कर देना है और इसको आपने मज़ीद 4-5 मिनट और पका लेना है। तो अब यहाँ भी हम मज़ीद कढ़ाई को फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसमें थोड़ी सी बारीक कटी हुई जो अदरक है ये शामिल करेंगे और अदरक के बाद जी इसमें हम बारीक कटी हुई लंबाई शेप में जो सब मिर्चें हैं थोड़ी सी ये हमने शामिल कर देनी है। तो प्यारे दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी आज की मज़ेदार सी रेस्टोरेंट स्टाइल चिकन कढ़ाई की जो रेसिपी है ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो अब हम जी इस मज़ेदार सी चिकन कढ़ाई को हम कर लेते हैं जी डिश आउट। प्यारे दोस्तों आपने इस मज़ेदार सी चिकन कढ़ाई की रेसिपी को घर में एक बार मेरे तरीके से ज़रूर ट्राई करना है और इंशाल्लाह ये आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर और प्यारा सा कमेंट्स भी आपने ज़रूर करना है। तो मिलते हैं जी मज़ीद किसी अच्छी और नई वीडियो के साथ। अपना रखिएगा ढेर सारा ख्याल और मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।